देखो देखो, ये लड़का शमशान में आके कब्र को खोदकर मरी हुई लड़की के साथ गंदी हरकत करता था और आज भी इस शमशान घाट में एक जवान औरत की कब्र दिया गया और यह आदमी सभी लोगों की चले जाने के बाद उस मरी हुई औरत के साथ गंदी हरकत करने वाला है और आकर उस कब्र को खुदाई करने लगते हैं और जल्दी जल्दी मिट्टी को हटाने लगते हैं और कुछ देर खुदाई करने के बाद लड़की की बॉडी दिखाई देती है और लड़का बॉडी के ऊपर मिट्टी को हटाने लगते हैं ताकि आज भी लड़की के साथ मजा ले सके। लेकिन आज इस लाश ने कुछ ऐसा किया जिसे देखकर सच में आपकी रोंगटे खड़े हो जाएगी। लेकिन उससे पहले रुक जाओ बेटे, अगर अभी कोई लड़की इस शॉट में डांस कर रही होती तो तुम सब खुशी खुशी लाइक सब्सक्राइब कर देते, लेकिन आज मेरे लिए नहीं करोगे क्या? और कमेंट में मेरे स्वामी श्री राम का नाम भी लिख देना, तुम्हारा आगे का समय अच्छा आएगा। जैसे ही मिट्टी हटाए उस लाश की एक हाथ ने लड़के का हाथ पकड़ लिया और आत्मा बोलता है, तू इतना बेशर्म कैसे हो सकता है, तुझे भी आज मेरे साथ